बनने दो फिर बैठेंगे। ठीक है मम्मा। मम्मा ट्रेन में तो बहुत मजा आ रहा। हाँ बेटा। मम्मा हम घर कब पहुंचेंगे? थोड़ी देर में पहुंच जाएंगे बेटा। ठीक है मम्मा। फ्रेंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं अपने घर जा रही हूँ माँ के पास। ठीक है फ्रेंड, बाय।